इस टेस्ट से पता लग जाएगा कि आपके फेफड़े सही हैं या फिर ये पोल्यूशन से कमजोर या खराब हो गए हैं। आपको बस अपने सांस को तब तक रोकना है जब तक ये पॉइंट इस दूसरे पॉइंट से टच नहीं हो जाता। देखो अगर आपने लास्ट तक अपनी ब्रीथ यानी सांस को रोक लिया तो आपके फेफड़े बिल्कुल हेल्दी हैं। लेकिन अगर बीच में आपकी ब्रीथ टूट जाए तो आपके फेफड़े थोड़े कमजोर हैं। लेकिन अगर शुरू के कुछ सेकंड में आपके लंग्स ने आपका साथ छोड़ दिया तो आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। लेकिन अगर आप अभी तक इस चैलेंज पर टिके हो तो बस कुछ सेकंड और आप इस चैलेंज को कंप्लीट कर लोगे। शुरू में तो मुझे भी ये थोड़ा इजी लग रहा था लेकिन अब ये हार्ड होता जा रहा है। इस चैलेंज में आप कितने टाइम तक टिक पाए कमेंट्स में जरूर बताना।